वेलकम टू माई मिनी व्लॉग। तो आज मैं एकदम रैंडमली कुछ व्लॉग कर रही हूँ। शाम का टाइम है और वेदर कुछ इस तरह है और मैं छोटी सी अनबॉक्सिंग कर रही हूँ क्योंकि मेरा बर्थडे मंथ चल रहा है और मेरी फ्रेंड ने मुझे प्री बर्थडे गिफ्ट दिया है। और अभी उसने एक प्यारी सी रिंग एंड मतलब इसको ईयर्स रिंग की तरह भी पेयर कर सकते हैं। और ये हैंडमेड शेल ब्रेसलेट और उसके बाद एक परफ्यूम बिकॉज आई लव परफ्यूम्स एंड देन क्लचर लाइक गर्ल्स एसेंशियल्स एंड वन मोर एविल आई ब्रेसलेट। एंड उसके बाद मेरा पार्सल आया था, मतलब मम्मी के फ़ोन का कवर बुलवाया था तो वो आ गया था, तो मैंने सोचा आप लोगों को दिखा दूँ। तो उसके बाद मैंने फिर रात में थोड़ा सा ये चटपटा खाना खा के सो गई। बाय।